नमस्कार, मैं रमेश मोहन श्रीवास्तव। मेरी कुछ दोस्तों से बातचीत हो रही थी तो उन लोगों ने कहा कि भाई कंपनी ला के लेक्चर अगर आप चाहें तो स्टार्ट करें। तो ये लेक्चर्स स्पेशली एलएलबी फोर्थ सेमेस्टर के लोगों के लिए हैं और मैं शुरुआत करने जा रहा हूँ कंपनी लॉ से। एक नई शुरुआत है, किसी भी इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश होगी तो बता दीजिएगा फ़ोन करके, व्हाट्सएप में लिख करके या इस वीडियो पे कमेंट करके। मैं अगले लेक्चर्स में उसको इम्प्रूव करने की कोशिश करता रहूँगा। सो लेट अस बिगिन विदाउट एनी डाउट, विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। कंपनीज एक्ट। सो इन द बिगिनिंग व्हाट वी आर गोइंग टू डू, अगेन यू नो द सिलेबस, बट आई विल गो टॉपिक बाई टॉपिक। So let us begin the first topic. So syllabus का पहला topic है, वो कहता है कंपनी लॉ का इतिहास क्या है। इतिहास में तो मैं बहुत ज्यादा नहीं जाऊंगा, मैं सीधे सीधे आता हूं जो हमारे सिलेबस के इंपॉर्टेंट हिस्से का पहला भाग है और वो ये है मीनिंग एंड नेचर ऑफ कंपनी। और कंपनी दूसरे व्यापार के तरीकों से अलग कैसे है, आज हमारे डिस्कशन के दो मुख्य हिस्से यही हैं। व्हाट इज द मीनिंग एंड नेचर ऑफ कंपनी एंड हाउ ए कंपनी इज डिफरेंट फ्रॉम अदर फॉर्म्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन। Friends, you see, if you want to engage yourself into any business, you can do it in sole proprietorship mode, जैसे दुकान के लालाजी होते हैं। You can do it in partnership mode, two or more people can come together and form a business venture. Both of them are partners, both will share profit sharing ratio, both will share the loss in that ratio also. It is dealt with by Indian Partnership Act, which is a separate act. And then you can enter into cooperative society kind of a business organization, where under a large people pooling their resources, that is dealt with by Cooperative Society Act 1912, Multi-State Cooperative Society Act 2002, like Amul, Mother Dairy, Fish Cooperatives, Hand Loom Cooperatives, a lot of things. But company is a specific form of business organization. Let me tell you in the beginning, in the company form of organization, you can do business with profit motive. You can also do charitable activity. We will deal with it later. So company is a specific form of organization under which one person, two person, 7 person and even unlimited number of persons can participate in one business activity. Unlimited number of potential. So the potential of people coming together in the company form of organization is very large, and that is why we needed a separate law to deal with the company form of organization. In India, it is now being dealt with under Indian Companies Act 2013, as amended up to date. दो हजार तेरह में एक नया कंपनी लॉ आया, इसके पहले 1956 का कंपनी लॉ था, अब 2013 का कंपनी लॉ है, जो कि कई बार 2014 में, 2015 में, 2017 में, 2018 में भी रिवाइज हुआ है, कई बार रिवाइज हुआ है।
तो कहने का मतलब ये है कि कानून है तो रिवीजन तो होता ही रहता है, बट मूल एक्ट जो है वो कौन सा है? कंपनीज एक्ट 2013। इसके पहले जो कंपनीज एक्ट 1956 था वो रिपील हो चुका है, अब उसकी कोई जरूरत नहीं है। दिस कंपनीज एक्ट हैज बीन इनएक्टेड विथ रूल्स ऑल्सो। सो नाउ योर नेक्स्ट क्वेश्चन विल बी whether do we need to read the rules also? Yes, somewhere, not completely, but there are topics which shall not be complete without dealing with the act along with the rules. Therefore, you need to concentrate on the act as well as on the rules. So let us begin meaning and nature of the company. So there is section 1 in every act which says applicability of the act. Applicability kis pe lagu hoga? Of course on company, but this question is still remains. What is the meaning of the company? We are going to deal with it. On company except. Yes, this exception is more important. Except insurance, banking, electricity, other companies, other corporations for which separate acts are there. So now be very clear. An insurance company, basically it is a company, but it is governed by separate act which is called as Insurance Act 1938. So Companies Act will not be completely applicable on the insurance company because there are separate enactments which govern their day-to-day functioning. For example, banking companies, they may be companies. They may initially be companies, but they are required to obtain a license of banking from the Reserve Bank of India, and the day from which they acquire the license, they are also being governed under the Banking Regulation Act, under the RBI Act. So company act will not be completely applicable on banking company also. Likewise, electricity company. There are separate corporations for which government has introduced separate institute in the parliament. So those public sector undertakings are governed by those special acts. Therefore, हमारा जो concentration होगा वो उन कंपनियों पर होगा जिनके ऊपर भारतीय कंपनी अधिनियम 2013 applicable होता है. So now the basic question is, what is a company? Let us begin with this. What is a company? Company kya hai? There is a very simple definition of company. Very, very simple definition of company. What do you understand by a company? Term company. What is a company? And we know in every act, there is a very popular section, section number 2, which deals with the definitions. So here we are going to talk about definition. Definition. Section 2, subclass 20 says, very simple definition, very, very simple. Company means a company which is incorporated under the Companies Act or an existing company. Most simple definition, yet it raises more question than it answers.
we were looking for the meaning of the company, and the Company Act says company means a company which is incorporated under the Company Act. So one thing is clear, an entity shall be described as a company only and only when it is registered under the Company Act. ये नहीं कि आपने कहीं पे बोर्ड लगा लिया एक्स वाई जेड एंड कंपनी और आप कंपनी हो गए. नो, यू नीड टू रजिस्टर योरसेल्फ एज ए कंपनी. नाउ कंपेयर दिस विद पार्टनरशिप. इन केस ऑफ पार्टनरशिप यू हैव द ऑप्शन टू गेट योरसेल्फ रजिस्टर्ड, नॉट टू गेट योरसेल्फ रजिस्टर्ड. स्टिल यू कैन एंगेज इन द बिजनेस ऑफ पार्टनरशिप इवन विदाउट रजिस्ट्रेशन. Similar is the case with the cooperative society. It has the option to get itself registered, may not get itself registered. There are legal consequences, that's of course. But here in case of company, you have to have get yourself registered under the Company Act. Or कहने की ज़रूरत नहीं है कि जब आप registration लेने जाएंगे तो आपको कुछ नियम बताए जाएंगे. यही हमारे syllabus का तीसरा topic है, incorporation of a company. हम उसको डील करेंगे. बट व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द टर्म एन एग्जिस्टिंग कंपनी. कंपनी एक्ट 2013 सेज दैट कंपनी मींस अ कंपनी व्हिच इज इनकॉर्पोरेटेड अंडर द एक्ट. आज मुझे कंपनी बनानी है तो मैं कंपनी एक्ट 2013 में जाकर के अपने आप को रजिस्टर्ड करा लूंगा. लेकिन ये एग्जिस्टिंग कंपनी क्या है? एग्जिस्टिंग कंपनी मींस वेरी सिंपल, दोज कंपनीज which were registered under earlier Companies Act. Earlier, ये keyword है, earlier Companies Act. इसका मतलब before 2013, Companies Act 1956 was in operation. So those companies which were registered under Companies Act 1956, they are now not required to go for a fresh registration. They will be deemed as company under the new Company Act also. अब जैसे टाटा कंपनी ने 100 साल पहले अपने आप को रजिस्टर्ड करा दिया था, उसके बाद तो कई बार कंपनी एक्ट चेंज हो चुका, तो क्या हर बार टाटा कंपनी को नया नया रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा? नहीं, जब भी कंपनी लॉ बदला है उसने इस बात को रिकॉग्नाइज किया है कि जो भारत में कंपनी लॉ पहले से लागू था उसके अंतर्गत अगर कोई कंपनी रजिस्टर्ड थी तो नया वाला कंपनी लॉ उस पुरानी कंपनी को भी कंपनी के रूप में रिकॉग्नाइज करता रहेगा. हाँ, नई वाली कंपनी को नए वाले नियम को लागू करने पड़ेंगे, पुरानी वाली कंपनी को जो नए वाले नियम है उसके अनुसार अपना मैनेजमेंट चलाना पड़ेगा. बस नया रजिस्ट्रेशन पुरानी वाली कंपनी को नहीं देना पड़ेगा. तो एक बार फिर से, कंपनी मींस अ कंपनी व्हिच इज इनकॉर्पोरेटेड अंडर द इंडियन कंपनी एक्ट 2013 और एन एग्जिस्टिंग कंपनी मीनिंग देयर बाय कंपनीज व्हिच वर रजिस्टर्ड अंडर एनी अर्लियर कंपनी लॉ व्हिच वाज इन फोर्स बिफोर प्रोमल्गेशन ऑफ कंपनी एक्ट 2013. नाउ अब आपको बताया गया कंपनी मींस अ कंपनी, लेकिन इस सवाल का जवाब तो अभी तक नहीं मिला कि आखिर कंपनी है क्या. पार्टनरशिप में हम कहते हैं दो लोगों को मिला दीजिए और एक दुकान खोल लीजिए, पार्टनरशिप हो जाती है. कोऑपरेटिव सोसाइटी में कहते हैं 100, 200, 500 लोगों को मिला दीजिए, सभी लोग अपने रिसोर्सेज पूल इन करें और एक कोऑपरेटिव सोसाइटी चलने लगती है. लेकिन अभी तक ये पता नहीं चला कि कंपनी का मतलब क्या है. सो एक सिंपल एग्जाम्पल देता हूँ. कोई आपसे पूछे कि भाई वो आपका दोस्त क्या है, तो आप क्या बताएंगे उसके बारे में? उसका नाम बताएंगे, उसका पता बताएंगे, वो क्या पढ़ता है ये बताएंगे, वो क्या करता है ये बताएंगे, उसका उसकी हॉबीज क्या है, उसके लाइक्स डिसलाइक्स क्या है, मतलब आप उसके करेक्टर्स के बारे में बताएंगे. तो यहाँ हम अपने सिलेबस के अगले टॉपिक पे आते हैं, करेक्टर्स ऑफ ए कंपनी. तब वास्तव में समझ में आएगा कि कंपनी एज ए बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन आखिर होती क्या है. एज ए बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, नाउ हियर वी आर सीइंग नेचर ऑफ द कंपनी, दैट इज कैरेक्टर ऑफ कंपनी. क्या होता है कंपनी का कैरेक्टर? देयर आर कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स. व्हाट आर दीज कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स? फर्स्ट,
डेफिनेशन में आपको बताया गया कंपनी मीन्स ए कंपनी विच इज इनकॉर्पोरेटेड अंडर द कंपनी एक्ट. सो फर्स्ट करेक्टर इज इट इज इनकॉर्पोरेटेड एसोसिएशन. रटने की कोई जरूरत नहीं है, सब्जेक्ट को समझ लो, रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी. कंपनी इज इनकॉर्पोरेटेड एसोसिएशन. सेकेंड करेक्टर इज, वी विल गो इनटू डिटेल्स ऑफ दीज करेक्टर्स इन अ लिटिल व्हाइल फ्रॉम नाउ. इनकॉर्पोरेटेड एसोसिएशन देयर आफ्टर इट इज ए सेपरेट लीगल एंटिटी. आफ्टर इनकॉर्पोरेशन ए कंपनी बिकम्स अ सेपरेट लीगल एंटिटी. अभी इसके भी डिटेल में जाएंगे. थर्ड इज परपेचुअल सक्सेशन. फोर्थ आर्टिफिशियल पर्सन. फिफ्थ कॉमन सीड. सिक्स्थ कैपेसिटी टू स्यू एंड बी स्यू. These are six basic characteristics of a company. And seventh, the most important seventh, limited liability. Seventh को हम एकदम अलग से deal करेंगे. Normal character नहीं है ये बहुत important character है company का, जो इसको दूसरे form of business organization से एकदम अलग कर देता है. Come to the incorporated association. Now, when it comes to incorporated association, you will recognize that a company is being told as an artificial person. मतलब कंपनी का अपना कोई शरीर नहीं है, एक artificial person है. It means this association, incorporated association. Let us now deal with it. Incorporated association, separate legal entity, perpetual succession, artificial person, common seed, there are benefits. Incorporated association. You see, जैसे एक partnership बनाने के लिए person one और person two की जरूरत पड़ती है. These both people are human beings. Now these people are at their liberty to form a partnership. अब ये कंपनी बनाना चाहते हैं, तो अगर ये कंपनी बनाना चाहते हैं तो P1 और P2 क्या करेंगे? आपस में हाथ मिलाएंगे. और हाथ मिलाने के बाद क्या करेंगे? एक्स प्राइवेट लिमिटेड नाम की कंपनी बना सकते हैं, फॉर एग्जाम्पल. सो इट मींस बेसिकली व्हाट इज ए कंपनी? कंपनी इज एन एसोसिएशन ऑफ ह्यूमन बीइंग्स who join their hands to form an artificial person which is called as a company. So company भले ही artificial person हो, लेकिन उसके पीछे कौन से लोग होते हैं? Human beings. अब एक सवाल और आ जाएगा, कि अगर ये P1 P2 हैं और पहले से कोई Z Limited incorporated है, तो क्या ये जेड लिमिटेड भी यहां पे आकर के कंपनी बनाने में मदद कर सकती है? जवाब है हां. और ये कंपनी का बड़ा स्पेशल फीचर है. एक कंपनी में आल्सो बी ए शेयर होल्डर इन अनदर कंपनी, बिकॉज कंपनी इन द आईज ऑफ लॉ इज ए सेपरेट लीगल एंटिटी. सो इट कैन होल्ड शेयर्स, इट कैन बिहेव लाइक ए पर्सन. एग्जैक्ट पर्सन तो नहीं है, लेकिन लीगल पर्सन जरूर है. इसका मतलब कंपनी इज एन एसोसिएशन. यही एसोसिएशन मिलके पार्टनरशिप बना ले तो पार्टनरशिप लॉ डील करने लगता है, और यही एसोसिएशन मिलके अगर कंपनी बना ले तो उसी कंपनी को हम क्या कहने लगते हैं? इनकॉर्पोरेटेड एसोसिएशन. सो कंपनी इज एन एसोसिएशन.
it has to get itself registered under company law and then it becomes incorporated association. Is that right? Incorporated association means collection of people who join their hand to get a company incorporated. Now, second characteristics, again very important. Very important. Second, separate legal entity. Very important separate legal entity. This acts private limited. Now remember, who were the people who got their hands together? P1 and P2. ये दो लोग मिले, इन्होंने कंपनी इनकॉर्पोरेट कराई, ये इसमें बन गए शेयर होल्डर. हम तो ऐसा करते हैं इंडिया में, शेयर होल्डर बना लिया, ये इसमें बन गए डायरेक्टर. अब देखिए कमाल क्या होता है, इन्होंने ही पैसा लगाया, यही डायरेक्टर बने, यही चला रहे हैं. दे आर मैनेजिंग देयर मनी, दे आर मैनेजिंग द अफेयर्स ऑफ कंपनी, दे आर डिसाइडिंग क्या सामान खरीदा जाएगा, क्या सामान बेचा जाएगा, कौन कर्जदार होगा, कौन नहीं होगा, कंपनी क्या करेगी, क्या सब कुछ डिसाइड कर रहे हैं. बट इन द आईज ऑफ लॉ कंपनी इज ए सेपरेट लीगल एंटिटी. अब जरा इसकी बात समझ, कंपनी इज ए सेपरेट लीगल एंटिटी. एक्स लिमिटेड, हालांकि आप अकाउंट्स के स्टूडेंट नहीं है लेकिन इतना तो समझ सकते हैं कि एक्स लिमिटेड ने कोई लोन लिया 100 रुपए का. जब भी कोई आदमी लोन लेता है तो उसको चुकाना होता है. एक्स लिमिटेड ने लोन 100 रुपए का नहीं चुकाया, डिफॉल्ट कर दिया, पैसा कौन देगा, पैसा कौन चुकाएगा? ये जो कर्जा देने वाला आदमी था ये आ गया इसके घर, P2 के घर, P1 के घर. P2 P1 ने कह दिया वी आर नॉट रिस्पॉन्सिबल लेंडर, यू गेव द मनी टू द कंपनी एंड नॉट टू अस, वी आर नॉट पर्सनली लायबल. पैसा किसको दिया था आपने? कंपनी को, हमें नहीं दिया था. अब वो लेंडर क्या बोलेगा, अरे भाई पैसा लेने तो आप ही आए थे, कंपनी के कागज लेके तो आप ही आए थे, यहां तो यहां लोन के कागज पे सिग्नेचर भी आप ही ने किए थे. इस एक्स लिमिटेड और इसके डायरेक्टर्स का क्या कहना होगा लेंडर से, जरा लोन का कागज देखिए हमने क्या लिख के साइन किया है फॉर एक्स लिमिटेड, हमने लोन नहीं लिया, हमने लोन किसी और के लिए लिया है, अब आप उससे वसूल लीजिए. अब देखना दीज पीपल, अब मैं इसको सिद्धांत रूप में कहूं तो क्या है, इवन इफ द कंपनी इज मैनेज्ड बाय इट्स शेयर होल्डर, इवन इफ द सेम पीपल आर डायरेक्टर्स ऑफ द कंपनी, बट इन द आईज ऑफ लॉ कंपनी हैज इट्स ओन आइडेंटिटी. Company can do business with anybody. Company is liable for its liability. Likewise, अगर company के पास कोई assets हैं, तो उसकी मालकिन कौन है? Company खुद. So, company is owner of its own assets. Company is liable for its own liability. Those people who are shareholders, those people who are directors, they are not liable in their personal capacity. They are not liable in their personal capacity. This is a very distinctive feature in a company form of organization. फर्ज कीजिए कि यही partnership होती तो ये lender इनके घर पहुंच गया होता, घर से बाहर निकाला होता, घर बिकवा देता और इनको थाने में पकड़वा भी देता. लेकिन company form of organization में कोई भी lender, कोई भी creditor,
कंपनी के डायरेक्टर्स तक नहीं पहुंच सकता। हालांकि उसे मालूम है कि यही डायरेक्टर यही शेयर होल्डर कंपनी का सारा काम धाम कर रहा है, बिकॉज इन द आईज ऑफ लॉ कंपनी हैज इट्स ओन सेपरेट लीगल एंटिटी एंड इट वॉज एस्टेब्लिश बाई ए वेरी फेमस केस, वेरी वेरी फेमस केस। जो केस लॉ बना वो ये बना, सोलोमन वर्सेस सोलोमन एंड कंपनी, ध्यान दीजिएगा जरा, सोलोमन वर्सेस सोलोमन एंड कंपनी, हम इस केस को भी डील करेंगे। सोलोमन वर्सेस सोलोमन एंड कंपनी, मैं बिल्कुल बेसिक बैकग्राउंड बता देता हूं। इस कंपनी में सोलोमन ही शेयर होल्डर था अपने परिवार के लोगों के साथ, सोलोमन ने ही इस कंपनी को लोन भी दिया, सोलोमन ही इस कंपनी को चला रहा था। फिर भी जब ये कंपनी दिवालिया हुई तो कोर्ट ने इसके क्रेडिटर से कहा कि सोलोमन व्यक्तिगत रूप से जिम्मेदार नहीं है। सोलोमन वॉज टेकिंग केयर ऑफ ऑल द अफेयर्स, सोलोमन वॉज मेकिंग डील, सोलोमन वॉज टेकिंग लोन, बट ऑल ही वॉज डूइंग वॉज इन द नेम ऑफ कंपनी। प्रीवी काउंसिल का डिसीजन आया 1897 में, ध्यान दीजिएगा बहुत पुराना केस है ये। इन 1897 दिस केस वॉज डिसाइडेड बाई प्रीवी काउंसिल विच यूज टू बी द सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंग्लैंड। इंग्लैंड में कोई सुप्रीम कोर्ट नहीं था, प्रीवी काउंसिल थी, हाउस ऑफ लॉर्ड्स के मेंबर्स का कलेक्शन था। ये जो भी डिसाइड करते थे उसे सर्वोच्च न्यायालय के फैसले की तरह माना जाता था। हालांकि प्रीवी काउंसिल के फैसले के खिलाफ किंग ऑफ इंग्लैंड की अदालत में चुनौती दी जा सकती थी, लेकिन इस फैसले को चुनौती नहीं दी गई। इसलिए यही फैसला आज तक चलता आ रहा है कि इन केस ऑफ ए कंपनी, कंपनी इज ए सेपरेट लीगल एंटिटी। थैंक यू। नमस्कार, आज एक बार फिर से आपका स्वागत है। कल हमने जो कंपनी लॉ की डेफिनेशन के साथ फीचर डिस्कस किया था उसमें दूसरा ही फीचर था सेपरेट लीगल एंटिटी, और मैंने कहा था इसको आज डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो सेपरेट लीगल एंटिटी एक बार रिकैपिचुलेट कर लें, दैट कंपनी बीइंग एन एसोसिएशन व्हेन इट इज इनकॉर्पोरेटेड देन इट बिकम सेपरेट फ्रॉम इट्स मेंबर्स फ्रॉम इट्स डायरेक्टर्स एंड इन द आईज ऑफ लॉ इट हैज ए सेपरेट लीगल एग्जिस्टेंस। मतलब बनने के बाद कंपनी एक कानून की नजर में व्यक्ति की तरह से बिहेव करने लगती है, तो ये अपने कामों की खुद जिम्मेदार होती है। ये जो केस कल मैंने आपको बताया था आज उसको डीप में डिस्कस करते हैं। केस का नाम था सोलोमन वर्सेस सोलोमन एंड कंपनी। इस केस की जरा सा हिस्ट्री फैक्ट्स जरा इसमें जाते हैं, देखते हैं क्या था ये वास्तव में केस। सबसे पहले सिंपल सी बात समझिए, सोलोमन वाज ए ट्रेडर, एक व्यापारी था। सिंपल, और किस चीज का व्यापार करता था? लेदर गुड्स का व्यापार करता था, चमड़े के सामान बेचता था। भाई जिंदगी में कौन ऐसा है जिसको आगे बढ़ने की इच्छा नहीं होती, तो इसको भी इच्छा थी। इसको कोई टकरा गया, उसने सोलोमन को यह बताया कि देखो भैया सोलोमन, अभी आप क्या कर रहे हैं, आप एक दुकान चला रहे हैं, तो छोटे आदमी है, आपको बड़ा बनना है तो आप ऐसा करिए इस दुकान को कंपनी में बदल दीजिए। समझिएगा बात को, नाउ कन्वर्ट दिस शॉप इनटू अ कंपनी फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन देन यू विल बिकम वेरी बिग। सोलोमन को आइडिया जमा, उसने अपनी दुकान को कंपनी में कन्वर्ट किया। बताता हूं कैसे। देखो, अगर आप एक दुकान ले लो और दुकान की बैलेंस शीट बनाओ, सिंपल सी बात, बैलेंस शीट का मतलब ये होता है
साल के किसी एक दिन आपकी संपत्तियां कितनी है और आपकी देनदारियां कितनी है। बैलेंस शीट इस बात को जाहिर करती है कि आपके किसी गिवन टाइम पे एसेट्स कितने हैं और लायबिलिटीज कितनी है। सिंपल से बात समझना, एसेट्स दुकान में क्या एसेट होगा, देखो भाई फर्नीचर, स्टॉक ऑफ गुड्स और थोड़ा बहुत जो कैश हो बैंक में बैलेंस हो। लायबिलिटी में क्या होगी, क्रेडिटर्स जिनको आपने पैसे देने हैं, मतलब जिनसे आपने उधार माल खरीद रखा है, लोन, और बाकी जो बचेगा वो दुकानदार की संपत्ति है, कैपिटल, पूंजी। तो सिंपल सी बात है, अगर आपकी एक दुकान है तो आपने मान लो उसमें 1,00,000 रुपए लगाए, क्या लगाया, 1,00,000 रुपए लगाया, समझिएगा 1,00,000 रुपए आपने दुकान में लगाया। अब ये 1,00,000 रुपए कहीं रखे हुए थोड़ी दिखेंगे, इनसे ही आप फर्नीचर लेकर के आएंगे, इनसे ही आप सामान का स्टॉक लेके आएंगे जो आपको बेचना है, इनसे ही आप कैश भी कमाएंगे और दुकान में रखेंगे, कुछ लोगों से आप उधार लेकर के आएंगे जिनको आप बाद में इस कैश का पेमेंट करेंगे, कुछ लोगों से शायद आप लोन भी लेंगे जिनको आप बाद में इस कैश का पेमेंट करेंगे। तो पहले ये देख लो कि किसी भी दुकान में जो स्ट्रक्चर है वो इतना सिंपल सा है, किसी भी दुकान में, कि भाई उनके पास अपने कुछ प्रॉपर्टीज हैं और उनके पास अपने कुछ लोन हैं, कुछ लोगों से उधार दे रखा है, और फिर जो बचेगा वो उनकी पूंजी है। तो सलोमन को भी ये पता करना था कि भाई मैं इस दुकान को, इस चलती चलाती दुकान को कंपनी में कैसे कन्वर्ट करूं, इसी बात को समझिएगा। लेकिन उसको समझने से पहले एक बात ये, जरा खुद सोचो कि व्हेन यू ओपन ए शॉप इन योर ओन नेम, तो अगर आप किसी बैंकर के पास जाते तो क्या कहते हैं, मुझे लोन दे दीजिए। किसी माल बेचने वाले के पास जाते हैं तो क्या कहते हैं, मुझे सामान दे दो उधार, पैसा कौन देगा, मैं दूंगा। जब बैंक वाला लोन देकर के पूछता है भैया पैसा कौन लौटाएगा, तो आप बोलेंगे मैं दूंगा। और अगर कोई आपसे ये कहे कि भाई नहीं दे पाए, तो आप यही कहेंगे मेरा घर बिकवा देना, मेरी दुकान बिकवा देना, मेरा घर बिकवा देना, अपने आप को बेच के पैसे दूंगा, खुद की जिम्मेदारी लेते हैं। अब यहां क्या हुआ, इस सलोमन वर्सेस सलोमन की शुरुआत कैसे हुई, जरा सा देखिए। जिसने इसको बताया था कि भाई तुम कंपनी बनाओ, उसने क्या कहा कि देखो भाई सलोमन, पहले तो कंपनी का सोचो नाम। तो सलोमन ने कहा सलोमन एंड कंपनी मेरा होगा नाम। ध्यान दीजिएगा, व्हेनेवर यू गो टू गेट ए कंपनी इनकॉर्पोरेटेड, द फर्स्ट थिंग यू नीड टू ऑब्टेन इज नेम ऑफ योर कंपनी। सलोमन एंड कंपनी ने कहा कि ये होगा मेरा नाम। अब सलाह देने वाले ने ये बोला कि भाई 7 people आर रिक्वायर्ड, आई टोल्ड यू इन केस ऑफ ए पब्लिक कंपनी एटलीस्ट 7 people आर रिक्वायर्ड, फॉर प्राइवेट कंपनी 2 persons आर रिक्वायर्ड, फॉर 1 person कंपनी ओनली 1 person इज रिक्वायर्ड। तो सलोमन ने कहा लो भाई, एक तो देखो हो गया मैं सलोमन, और एक देखो मेरी हो गई वाइफ, ठीक है, और हम दोनों की जिंदगी भर के मेहनत के 5 नतीजे, बोलो 7 हो गए कि नहीं हो गए, हो गए 7। ये 7 हमारे कौन से हो गए, शेयर होल्डर्स, ये 7 कौन से हो गए, शेयर होल्डर। अब आप पूछोगे कि शेयर होल्डर क्या होता है भाई, those people who invest in share capital of a company. You see, company has 2 main sources of obtaining money from people. One is share capital, other is debenture. Share capital is part of capital. Debenture is treated as a loan. Loan to company. So, ये लोग क्या बने? Shareholder. Debenture holder नहीं बने. ये लोग क्या बने? Shareholder. अब शेयर होल्डर ने सलोमन के पास थे 7 से ज्यादा शेयर,
मेजर शेयर यही लिया। वाइफ के पास, बच्चों के पास तो बस नाम के लिए, क्योंकि सात की गिनती पूरी करनी थी, इसलिए इनको शेयर ले लिया। वाइफ ने भी कुछ लिया, बच्चों ने भी कुछ लिया, सबसे मेजर शेयर होल्डर ये रहा। अब देखिए हुआ क्या, अब इसमें हुआ ये कि इस दुकान के जो एसेट थे, फर्नीचर, स्टॉक, कैश, ये सब यहां आ गया। फर्नीचर, स्टॉक, कैश, ये यहां आ गया, दुकान से यहां आ गया। अब कंपनी ने ये लोन दी और क्रेडिटर्स को भी यही ट्रांसफर कर दिया। क्रेडिटर्स वो जिन्होंने आपको उधार सामान बेच रखा है, लोन वो जिन्होंने आपको कैश में लोन दिया हुआ है। कंपनी का काम शुरू। अब देखिए हुआ क्या कि पहले जो दुकान के लिए सलोमन मार्केट में जाता था, वैसे ही कंपनी के लिए सलोमन ही मार्केट में जा रहा था। जैसा मैंने पहले कहा, वाइफ और बच्चे तो सिर्फ और सिर्फ नाम भर के लिए थे। सलोमन वाज होल सोल कैरेक्टर शेयर होल्डर ऑफ द कंपनी। एक काम इसने और किया सलोमन ने, सलोमन ने कहा कि देखो भाई, ये तो बैंक का लोन है, ये आउटसाइड क्रेडिटर्स हैं, मैं कंपनी में कुछ और पैसा डाल देता हूं। तो कुछ और पैसा सलोमन ने क्या करके डाला, बोला ऐसा है, मैं कंपनी को लोन दे रहा हूं डिबेंचर। भाई सलोमन गया डिबेंचर बाय सलोमन। अब देखिए हुआ क्या, पूरा केस पूरा क्या हुआ, सलोमन हुआ सोल प्रोप्राइटर ऑफ इस शॉप इज नाउ शेयर होल्डर ऑफ इस कंपनी। वाइफ एंड चिल्ड्रन हु वेर अर्लियर नॉट देयर इन द मैनेजमेंट ऑफ द शॉप, they are here only as a shareholder, but still they are not taking part in the management of the company. Bank lender, creditors and Solomon itself was also debenture holder. Now separate legal entity, ek baar fir se, separate legal entity means the same person may be shareholder, the same person may be debenture holder, the same person may be director of the company, but still कंपनी इज सेपरेट लीगल एंटिटी। अब देखिए सलोमन यहां शेयर होल्डर भी है, सलोमन यहां डिवेंचर होल्डर भी है, सलोमन यहां इस कंपनी का मैनेजर भी है, बट ये कंपनी जो भी डीलिंग करेगी अपने नाम में करेगी। मतलब सेल का वाउचर कटेगा तो सलोमन के नाम में नहीं कटेगा, सलोमन एंड कंपनी के नाम में कटेगा। लोन नया दिया जाएगा तो सलोमन के नाम में नहीं, सलोमन एंड कंपनी के नाम में। कोई आदमी उधार माल देगा इस कंपनी को, क्रेडिटर बनेगा, सलोमन के नाम में नहीं, सलोमन एंड कंपनी के नाम में बनेगा। अब कंपनी बन गई, बिजनेस शुरू। सलोमन इन लोगों के पास फिर गया कि भाई मुझे और माल उधार दो, और माल उधार आया, स्टॉक प्लस स्टॉक हुआ। फिर क्या हुआ, इस स्टॉक को सलोमन ने उधार बेचा, इसको कहते हैं डेटर, संडी डेटर। जब आप किसी को अपना सामान उधार बेच रहे हैं, ट्रेडिंग कर रहे हैं उसके साथ और कैश तुरंत नहीं आ रहा, तो वो आपका बनता है डेटर। समझिए यही आपने कैश में बेचा होता तो आपके पास आता कैश, क्योंकि आपने उधार बेचा इसलिए ये हुआ डेटर। 10 दिन में, 15 दिन में, 20 दिन में, 1 महीने में ये डेटर आपको कैश देगा। यही कैश आप किसको वापस करते हैं, क्रेडिटर्स को। पहले इस साइकिल को समझिएगा कि अगर आपने कैश में माल बेचा तो कैश आपके पास आ जाएगा, आप उस कैश से लोन वालों को दे सकते हैं, क्रेडिटर्स को दे सकते हैं। लेकिन अगर आपने उधार माल बेचा है तो माल तो बिक गया, पैसा अभी नहीं आया, वो पैसा जब आएगा तब आप अपने क्रेडिटर्स को देंगे, तब आप अपने डिबेंचर होल्डर्स को देंगे, तब आप अपने लेंडर्स को देंगे। यही इस केस का जन्म हुआ, सलोमन एंड सलोमन वर्सेस सलोमन एंड कंपनी का। तो जन्म क्या हुआ इस केस का, अब आप देखो, दुकान तो कन्वर्ट हो गई कंपनी में, अब देखो हुआ क्या। अभी ये मामला कोर्ट में नहीं पहुंचा, कोर्ट में तो अब पहुंचने वाला है,
सोलोमन वर्सेस सोलोमन एंड कंपनी अब पहुंचने वाला है। इस कंपनी के डेटर्स ने पैसा टाइम पे वापस नहीं किया तो कंपनी का कैश कम हो गया, क्योंकि माल तो उधार बिक गया, कैश नहीं आया आपके पास, कैश कम हो गया, तो कंपनी अपने क्रेडिटर्स को पेमेंट नहीं कर पाई। फैक्ट नंबर वन, डिफॉल्ट इन पेमेंट टू क्रेडिटर्स। देन लेनदारों ने क्या किया, कंपनी के ऊपर मुकदमा किया। देखो एक केस तो हुआ था इसमें, क्रेडिटर्स वर्सेस सोलोमन एंड कंपनी, एक केस तो ये हुआ था, क्रेडिटर्स ने मुकदमा किया कंपनी के ऊपर कि हमारे पैसे दो। कंपनी ने क्या कहा इनको कि सर हमारे पास पैसे नहीं है, हाथ खड़े कर दिए, हमारे पास पैसे नहीं है, अब आप क्या कर दीजिए, हमारा लिक्विडेशन। समझिए ये लिक्विडेशन क्या होता है, लिक्विडेशन मतलब हमारे एसेट सेल करो और फिर पेमेंट करो किसको, क्रेडिटर्स को। इट्स अ सिंपल प्रोसेस, हमारे कोर्स में भी है, एक पेपर आगे आएगा, इंडियन बैंकरप्सी कोड अब नया बन चुका है, उसमें यही है कि दोज कंपनीज विच आर अनेबल टू पे ऑफ देयर डेट्स अप टू अ सर्टेन पीरियड फॉर अ सर्टेन अमाउंट, देन द क्रेडिटर्स कैन ऑप्ट फॉर ए केस इन नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल टू गेट दैट कंपनी लिक्विडेटेड थ्रू ऑपरेशन ऑफ इंडियन बैंकिंग, इंडियन बैंकरप्सी कोड। खैर वो तो बाद की बात है, ये कंपनी लॉ में बहुत पहले से है, हमारे इस सेमेस्टर के कोर्स में भी लिक्विडेशन ऑफ कंपनी, वाइंडिंग अप ऑफ कंपनी सबसे लास्ट पॉइंट है, उसके लीगल प्रोसीजर्स हमारे कोर्स में है, हम उसको करेंगे जब बाद में आएंगे तब। लेकिन यहां क्या है, उसी लीगल प्रोसीजर को फॉलो करते हुए लिक्विडेशन किया जाने लगा, मतलब असेट बिकने लगे और पेमेंट अब होना था। जब पेमेंट होने की बारी आई, असेट बिकने की प्रक्रिया हो गई और जब पेमेंट की बारी आई तब हुआ क्या, सोलोमन वर्सेस सोलोमन। नाउ अंडरस्टैंड दिस, सोलोमन वर्सेस सोलोमन एंड कंपनी, नाउ अंडरस्टैंड दिस, दिस सोलोमन हु वाज ए शेयर होल्डर, दिस सोलोमन हु वाज आल्सो ए डायरेक्टर, this Solomon who was also a debenture holder, why in the first case he filed a suit against this company which was created by him along with his family members? This is the crux, please understand. This Solomon who was a major shareholder, who was a director also, who was a debenture holder also, he floated the company, he promoted the company along with his family member. Now see the situation when this man himself filed a suit against the company which was created by him and him only. Why? What was the logic? इसके पहले fact क्या बताया? Company liquidation में थी, इसके asset बिके, इसका पैसा आ गया और अब पैसे को बांटने की बारी थी किसमें? Lenders में, creditors में। सबसे आगे line में आके कौन खड़ा हुआ? सबसे आगे लाइन में आके खड़ा हुआ खुद सोलोमन। क्रेडिटर्स की लाइन वहां से खड़ी होती है जहां शंसा खड़े होते हैं। लीजिए, एवरीवन वाज डंबफाउंडेड, एवरीवन वाज सरप्राइज्ड, कह रहे ये क्या सोलोमन, ये क्या कर रहे हो तुम, हम क्रेडिटर हैं, हम लेंडर हैं, हमने तुम्हें पैसे दिए थे और हमने तुम्हें सामान उधार दिया था और तुम्हें तुम्हें पैसा देना चाहिए था और तुम पैसा नहीं दे पाए और तुम देखो कंपनी लिक्विडेट हो गई, यार अब तो पैसा दे दो, अब तो पीछे हट जाओ। जस्ट सी द सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स, कंपनी ने उधार दिया,
माल लिया, माल बेचा, डेटर्स आए, डेटर्स ने पैसा टाइम पे नहीं दिया, लेंडर्स ने पैसा वापस मांगना शुरू किया, लेंडर्स का अधिकार था कि कंपनी को लिक्विडेशन में ले जाते, वो कंपनी को लिक्विडेशन में ले गए, कंपनी के एसेट बिके, कैश कलेक्ट जो होना था वो हो गया, अब पेमेंट की बारी थी, ये बैंक वाला आगे खड़ा था, उसके पीछे एक वेटर खड़ा था, लेकिन सोलोमन सबसे आगे आके खड़ा हो गया कि पहले मेरा पैसा दो। तर्क ये था, अगर आप प्रीवी काउंसिल के आर्ग्यूमेंट्स को पढ़ेंगे तो तर्क ये था, सन्डरी क्रेडिटर्स एंड लेंडर्स आर्ग्यूमेंट, ऑफ लेंडर्स ये क्या कह रहे थे, द कंपनी इज ऑफ मतलब बिलोंग्स टू सोलोमन, तो दे वांटेड टू जस्ट से टू द प्रीवी काउंसिल दैट लुक दिस सोलोमन वॉज द सोल क्रिएटर ऑफ दिस कंपनी अलोंग विद हिज फैमिली मेंबर्स हू वर देयर जस्ट फॉर द सेक ऑफ फॉर्मेलिटी एंड ही केम टू अस आस्किंग फॉर मनी सो वी गेव हिम द मनी अर्लियर ही यूज्ड टू कम एज ए ट्रेडर नाउ ही केम एज ए डायरेक्टर बट द पर्सन वॉज सेम हिज नेम वॉज सोलोमन वी गेव द मनी टू हिम सो नाउ ही शुड रिटर्न आवर मनी वेन हिज कंपनी इज बींग लिक्विडेटेड देन द कैश should be paid first to us, first to creditors, first to lender. Creditors versus Solomon and company में इनका क्या कहना था, कंपनी सोलोमन की है, आर्ग्यूमेंट को ध्यान दीजिएगा, कंपनी सोलोमन की है और सोलोमन को पैसे का पेमेंट करना पड़ेगा, कंपनी किसकी है, सोलोमन की है, सोलोमन को पैसे का पेमेंट करना पड़ेगा, और इसी आर्गुमेंट पे प्रीवी काउंसिल का फैसला आया। प्रीवी काउंसिल ने क्या पूछा, एक सवाल, कंपनी ड्यूली इनकॉर्पोरेटेड और नॉट, कंपनी ड्यूली इनकॉर्पोरेटेड और नॉट, वेदर सोलोमन एंड कंपनी, whether Solomon and company was incorporated in accordance with the provisions of the company's law prevailing at that point of time, yes or no? Its answer was yes, ki yes, company was properly incorporated. Aur isi yes mein chhipa tha company law ka bahut mahatvapurn siddhant. Isi yes mein chhipa tha company law ka bahut mahatvapurn siddhant. Which is called backbone of company law till today. Backbone of company law till today that if a company is properly incorporated, if a company is properly incorporated, then a company is separate legal entity. It does not belong to any other person. मतलब कंपनी का कोई ऐसा मालिक नहीं है, हम लेमैन की जबान में कह देते वो रिलायंस कंपनी अंबानी की है, वो टाटा मोटर्स रतन टाटा की है, बट इन फैक्ट कंपनी किसी की प्राइवेट प्रॉपर्टी हो ही नहीं सकती, बिकॉज कंपनी अपने आप में एक सेपरेट पर्सन है, कंपनी अपने आप में डील कर सकती है। इस सोलोमन वर्सेस सोलोमन का यही कहना था कि कंपनी इज ए सेपरेट लीगल एंटिटी एंड व्हाट डज इट मीन दैट दिस लोन बिलोंग्स टू द कंपनी नॉट टू द सोलोमन, दिस सन्डरी क्रेडिटर शुड टेक बैक हिज मनी फ्रॉम कंपनी एंड देन कम द क्वेश्चन ऑफ डिबेंचर होल्डर। अब उस सीक्रेट पे आता हूं कि सोलोमन लाइन में सबसे आगे क्यों खड़ा था। देखिए, जब कोई कंपनी डिबेंचर इश्यू करती है, मतलब आपसे कहती है कि भाई आप 100 रुपए हमें दे दो, इसके बदले में हम आपको डिबेंचर देते हैं और 5 साल के बाद 10% के ब्याज के साथ हम आपका पैसा वापस करेंगे, तो मेरा सवाल ये होगा
कि भाई मैं आपको 100 रुपए का लोन दे दूं जिसके बदले में आप मुझे कागज देंगे, मेरी जमानत कहाँ है? कोई जमानत है कि अनसिक्योर्ड लोन है? तो मैं आपको अभी बता दूं, डिबेंचर हमारे कोर्स में है लेकिन बहुत आगे चल करके है। डिबेंचर्स आर जेनरली सिक्योर्ड लोन इंस्ट्रूमेंट। इट इज वेरी रेयर, वेरी वेरी रेयर, although it is allowed in company law that a company can issue unsecured debentures also, whereby debentures are not secured by any kind of asset with the company. Unsecured debentures हैं, issue हो सकते हैं, but मेरे ध्यान में तो ऐसा नहीं है। शायद ही ऐसी कोई कंपनी हो आप जिसका डिबेंचर अनसिक्योर्ड होकर के तैयार हो जाए खरीदने के लिए। तो ये जो डिबेंचर थे इनके साथ प्रॉब्लम ये थी कि दीज डिबेंचर्स वेयर सिक्योर्ड अगेंस्ट एसेट्स। इस बात को समझ लेना, मतलब ये ऐसे ही है कि जैसे आप कहीं से कोई लोन लेते हैं और उसको अपना घर जमानत पे देते हैं, तो अगर आप वो लोन पूरा नहीं कर पाएंगे तो आपका घर बिकेगा, और घर बिकने के बाद जो पैसा आएगा सबसे पहले उसी आदमी को जाएगा जिसने आपको लोन दिया हुआ है। वही चीज यहाँ पे हुई। दैट इज वाई सोलोमन वाज फर्स्ट इन द लाइन। ही वाज क्लेमिंग दैट ओके आई एम ए शेयर होल्डर, ओके व्हाट इज द मैटर, आई एम ए शेयर होल्डर, आई एम ए डायरेक्टर, बट यू सी आई एम ऑल्सो ए डिबेंचर होल्डर एंड आई एम ए सिक्योर डिबेंचर होल्डर, देयर फोर आई नीड टू बी पेड ऑफ फर्स्ट ऑफ ऑल। सबसे पहले मुझे पेमेंट दीजिए क्योंकि मैं सिक्योर डिबेंचर हूं, उसके बाद पैसा बचे तो बैंक का लोन वापस कीजिए, उसके बाद पैसा बचे तो सिंडिकेटर्स को वापस कीजिए। यही वो रहस्य था कि सोलोमन वर्सेस सोलोमन एंड कंपनी का केस क्रिएट हुआ। फिर से समझिएगा, सोलोमन वर्सेस सोलोमन एंड कंपनी का जो केस था उसमें सोलोमन ने अपनी ही कंपनी के ऊपर एज ए डिबेंचर होल्डर केस किया था। इसका मतलब शेयर होल्डर कैन फाइल ए सूट अगेंस्ट द कंपनी, ए कंपनी कैन फाइल ए सूट अगेंस्ट द शेयर होल्डर, डिबेंचर होल्डर कैन फाइल ए सूट अगेंस्ट द कंपनी, कंपनी कैन ऑल्सो फाइल ए सूट अगेंस्ट द डिबेंचर होल्डर। मीनिंग देयर बाय इन द आईज ऑफ लॉ दीज टू पीपल आर सेपरेट पीपल, आई एम ए शेयर होल्डर ऑफ ए कंपनी, बट इफ आई एम डूइंग समथिंग रॉन्ग which is against the interest of the company, then company can file a suit against me. On the contrary, I am a shareholder of company, let's say X Limited. X Limited ने साल में एक बार अपने profit का dividend declare किया जो हर shareholder को जाता है, और मेरे पास वो dividend नहीं आया, मैं company के ऊपर case कर दूंगा। मैं कंपनी के ऊपर केस कर दूंगा कि मेरा डिविडेंड कहां गया, मेरा प्रॉफिट का हिस्सा कहां गया। मतलब क्या, क्योंकि कानून की नजर में सेपरेट है, शेयर होल्डर अलग, कंपनी अलग। तो जब ये केस आया तो इस केस में क्या कहा गया कि सोलोमन भले ही शेयर होल्डर है लेकिन वो एक डिबेंचर होल्डर भी है, कानून की नजर में उस डिबेंचर होल्डर का अधिकार है, कानून की नजर में उसका नाम भले ही सोलोमन है लेकिन वो एक डिबेंचर होल्डर की हैसियत से चाहे तो अपनी ही कंपनी पे केस कर सकता है। एंड दिस हेल्ड द कंपनी लॉ अथॉरिटी टू ब्रिंग ए डॉक्ट्रिन ऑफ सेपरेट लीगल एंटिटी, वेरी इंपॉर्टेंट डॉक्ट्रिन। एंड अब इसका एक दूसरा एग्जाम्पल लेता हूं, दूसरा एग्जाम्पल क्या लेता हूं समझिए जरा। लेट्स से रिलायंस कम्युनिकेशन, आज इस कंपनी के ऊपर बहुत सारा डेट है और इस कंपनी के लिक्विडेशन का केस चल रहा है, बहुत सारा डेट है और इस कंपनी के लिक्विडेशन का केस चल रहा है। आप इस कंपनी के शेयर होल्डर हैं, शेयर होल्डर मिस्टर पी वन एक शेयर होल्डर है। अगर ये सेपरेट लीगल एंटिटी का प्रोविजन ना हो तो ये जो बैंक वाला है ना, ये मिस्टर पीवन के घर पहुंच जाएगा, लॉ पैसे
वो कहेगा यार मैं तो सिर्फ शेयर होल्डर हूं, बैंक वाला कहेगा ना पैसा देना पड़ेगा। फिर ये शेयर होल्डर क्या कहता है, देखो भैया हमारे तुम्हारे बीच में एक बहुत बड़ी दीवार खड़ी है जिसको कहते हैं सेपरेट लीगल एंटिटी। तुम शेयर होल्डर से पैसे नहीं मांग सकते, तुम किससे पैसे मांगो, कंपनी से। तुमने लोन किसको दिया था, कंपनी को, मुझे थोड़ी दिया था। इसी सिचुएशन को आप पलट दो, इसी सिचुएशन को अगर आप पलट देते हैं तो आपको क्या मिलता है। फर्ज कीजिए कि यही एक दुकान होती, यही एक शॉप होती और आपने किसी से पैसा लिया होता तो वो लेंडर आपके घर पहुंच जाता, क्योंकि वहां सेपरेट लीगल एंटिटी नहीं है। सो सेपरेट लीगल एंटिटी इज ए कॉन्सेप्ट, इट वॉज डेवलप्ड एज ए प्रॉपर डॉक्ट्रीन, इट बिकेम द बेडरॉक ऑफ कंपनी लॉ, इट बिकेम द वेरी बेसिस ऑफ कंपनी लॉ, दैट इन द आईज ऑफ लॉ ए कंपनी इज सेपरेट लीगल एंटिटी। इवन इफ सेम पीपल आर शेयर होल्डर, सेम पीपल आर डिबेंचर होल्डर, इन द आईज ऑफ लॉ कंपनी हैज इट्स सेपरेट एग्जिस्टेंस। अब आप देखो, आपने दो करेक्टरिस्टिक पढ़ ली, कौन सी, आर्टिफिशियल वो इनकॉर्पोरेटेड एसोसिएशन और सेपरेट लीगल एंटिटी। अब जरा दूसरे पे आते हैं, तीसरी करेक्टरिस्टिक पे आते हैं, और वो तीसरी करेक्टरिस्टिक भी इसी से निकलती है। क्या बोलते हैं तीसरी करेक्टरिस्टिक, आर्टिफिशियल पर्सन। देखो कंपनी लॉ की नजर में कंपनी सेपरेट पर्सन है, जी है, लेकिन अब सेपरेट पर्सन है तो इसका हाथ कहां है, पैर कहां है, सिर कहां है, वेयर आर इट्स ऑर्गन्स। सो लॉ इटसेल्फ क्लैरिफाइड दैट कंपनी इज नॉट ए नेचुरल पर्सन, लीगल पर्सन तो है बट इट्स नॉट ए नेचुरल पर्सन, मैन वुमेन चिल्ड्रन की तरह ये नेचुरल पर्सन नहीं है। फोर्थ कैरेक्टरिस्टिक्स, परपेचुअल सक्सेशन, वेरी इंपॉर्टेंट, परपेचुअल सक्सेशन। परपेचुअल मतलब हमेशा, सक्सेशन मतलब उत्तराधिकार। व्हाट दे से इन द आई ऑफ लॉ कंपनी इज ए सेपरेट लीगल एंटिटी एंड इट्स एन आर्टिफिशियल पर्सन, तो इसका कोई हाथ पैर नहीं है। परपेचुअल सक्सेशन का क्या कहना है, लुक हियर इज ए कंपनी एक्स लिमिटेड, इसमें शेयर होल्डर है, हो गई व्हाट दे से इन ए कंपनी शेयर होल्डर कैन कम, शेयर होल्डर कैन गो, मेंबर कैन कम, मेंबर कैन गो। और आप देखते हैं शेयर मार्केट में रोज ऐसा होता है, एक ही कंपनी के हजारों लाखों शेयर रोज खरीदे जाते हैं, बेचे जाते हैं, अलग अलग लोग होते हैं। दिस परपेचुअल सक्सेशन से पीपल कैन कम, पीपल कैन गो, सॉरी पीपल कैन कम एंड पीपल कैन गो। शेयर होल्डर आइए जाइए, लेंडर आइए जाइए, बट ए कंपनी कैन गो फॉर एवर टिल वाउंड अप बाय लॉ। बहुत ध्यान से देख लेना इस लाइन को, मेंबर कैन कम, पीपल कैन कम, शेयर होल्डर कैन कम, शेयर होल्डर कैन गो, बट ए कंपनी कैन गो ऑन फॉर एवर, फॉर एवर टिल इट इज बाउंड अप बाय लॉ। व्हाट दे वांट टू से, दे वांट टू से दैट द एग्जिस्टेंस ऑफ द कंपनी इज इन द आईज ऑफ लॉ, देयरफॉर इट कैन गो ऑन इररिस्पेक्टिव ऑफ डेथ ऑफ वन मेंबर, डेथ ऑफ डायरेक्टर, रेजिग्नेशन ऑफ मैनेजिंग डायरेक्टर, कमिंग गोइंग, नथिंग हैपेंस until and unless it is wound up by same process of law. You see, company is created by law and company is ended by law. कहने का मतलब क्या है, एक कंपनी एक्स लिमिटेड है, उसके सारे मेंबर मर गए,
एक साथ प्लेन में जा रहे थे, प्लेन क्रैश हो गया, सारे मेंबर मर गए, क्या कंपनी में मर गई? नहीं, कंपनी जिंदा है, कागज पे जिंदा है, बिकॉज द एग्जिस्टेंस ऑफ द कंपनी इज इन द आईज ऑफ लॉ। हाँ, उसी कंपनी को जिसके सारे मेंबर मर गए, अगर उन मेंबर्स के लीगल रिप्रेजेंटेटिव चाहें तो आगे भी चला सकते हैं, उन लोगों के लीगल रिप्रेजेंटेटिव चाहें तो कंपनी को बंद कर सकते हैं। लेकिन आपका अगला सवाल होगा, व्हाट हैपेंस इफ ऑल दोज पीपल डज नॉट हैव एनी लीगल रिप्रेजेंटेटिव? सात लोग थे, सात के सातों मर गए, उनका कोई लीगल रिप्रेजेंटेटिव नहीं था, अब क्या होगा? कंपनी कागज पे थी, कंपनी कागज पे रहेगी। कंपनी कौन क्रिएट करता है? मिनिस्ट्री ऑफ कंपनी अफेयर्स, रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी। अगर किसी रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी को 3 साल तक लगातार कंपनी की तरफ से एनुअल रिटर्न नहीं मिलेगा, एनुअल रिटर्न वो दस्तावेज होता है जो कंपनी साल में एक बार सबमिट करती है, अगर उसे एनुअल रिटर्न नहीं मिलेगा 3 साल तक, तो वो रजिस्ट्रार कंपनी को डिफंक्ट डिक्लेयर करेगा, और डिफंक्ट डिक्लेयर करने के बाद उसके लिक्विडेशन की प्रक्रिया शुरू। लेकिन करेगा कानूनी, इसीलिए मैं कहता हूं लॉ इज गॉड। मेरी फर्म का मोटो भी यही है, लॉ इज गॉड। थैंक यू वेरी मच।